आज की इस वीडियो में एक ऐसे नुस्खे के बारे में आपको बताऊंगा जिसकी मदद से आपकी कई बीमारियां, नज़ला, कफ, सर्दी, जुकाम और धीमा धीमा बुखार रहना, आंखों से पानी आना और जिसकी वजह से हमारे शरीर में आलस रहने लगता है और शरीर सुस्त हो जाता है। सारी समस्याएं आज की इस वीडियो में इस नुस्खे से आपकी दूर होने वाली हैं। आप देख रहे हैं हेल्दी गोल्डन लाइफ यूट्यूब चैनल। मैं हूं हकीम इरशाद। उम्मीद करता हूं आप सब सेहतमंद होंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है, वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, जिससे आप सही जानकारी और पूरी जानकारी हासिल कर सकें। आइए जान लेते हैं नुस्खे के बारे में। इस नुस्खे में आपको जिन जड़ी बूटियों की ज़रूरत पड़ने वाली है, लगभग सभी चीज़ें आपकी किचन में मौजूद होंगी और कुछ चीज़ें आपको पंसार के यहाँ से खरीदनी पड़ेंगी। जान लेते हैं नुस्खे के इंग्रेडिएंट्स क्या है, क्या क्या इसमें जड़ी बूटियों का इस्तेमाल हो रहा है। सौंठ 1 तोला, पीपल 1 तोला, काली मिर्च 1 तोला, अम्लवेद 1 तोला, तालिस पत्र 1 तोला, चित्रक मूल 1 तोला, सफ़ेद जीरा 1 तोला, दालचीनी 3 ग्राम, तेजपात 3 ग्राम, छोटी इलायची 3 ग्राम। सबको कपड़छन चून करके रख लेंगे और 20 तोला गुड़ की चाशनी तैयार करेंगे। गुड़ को कढ़ाई में पका के पिघला लेंगे और उसकी चाशनी बन जाएगी। तो इस चूरन को, इन जड़ी बूटियों के चूरन को इसमें मिक्स कर देंगे गरम गरम में। इसको जब ये थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा, गोलियां बनाने लायक हो जाएगा, इसका ध्यान रखना है ज़्यादा ठंडा ना हो जाए, वरना वहाँ की वही कढ़ाई जम जाएगी। थोड़ा हल्का गर्म रह जाए तो इसकी 3-3 रत्ती की गोलियां बना लेंगे। अब जान लेते हैं इन गोलियों का इस्तेमाल आपको कैसे करना है। आप इन गोलियों का इस्तेमाल एक एक गोली या 2-2, 3-3 गोली आप मुंह में रखकर चूसते रहेंगे और दिन में 3-4 बार एक एक 2-2 गोली मुंह में रखकर चूसेंगे। इससे कफ की वजह से जो भी परेशानी हो रही है आपको, वो इनसे सब दूर हो जाएंगी। इन गोलियों को आप 3-4 बार दिन में 2-2 गोलियां मुंह में रखकर चूसें। बच्चों को जो है एक एक गोली दिन में 2-3 बार चुसाएं। वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। और यदि आपने अभी तक हमारा चैनल हेल्दी गोल्डन लाइफ सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए, जिससे आने वाली नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।